तो फ्रेंड्स यहाँ पर पिछले 2 घंटे से मैं अपने मोबाइल फोन की यूट्यूब में एक चीज नोटिस कर रहा हूँ। जैसे ही मैं यहाँ पर मैं यूट्यूब पर किसी भी वीडियोस को प्ले करने जा रहा हूँ, वहां पर मुझे साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है टोटली। यहाँ जैसे ही यहाँ पर मैं साउंड को फुल कर दूंगा, फुल करने के बाद भी यहाँ पर मेरी यूट्यूब वीडियोज में आवाज बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। तो फ्रेंड्स लेकिन अभी जैसे फिर मैंने उन 3 सेटिंग्स को एनेबल किया, अब एकदम बढ़िया तरीके से मेरे यूट्यूब में एकदम बढ़िया से वॉल्यूम आ रहा है। जैसे कि अक्सर पहले आता है, जैसे कि अगर यहाँ पर मैं यूट्यूब को ओपन करूंगा, यूट्यूब को ओपन करने के बाद मैं किसी भी वीडियोस को प्ले करूंगा, इस वीडियोस पर प्ले करूंगा, एकदम बढ़िया तरीके से देखें ऐड का यहाँ पर मुझे म्यूजिक आ रहा है, यानी कि अब एकदम बढ़िया तरीके से म्यूजिक आ रहा है। अब मुझे प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रहा है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, पता किया मैंने, पता चला इस टाइम बहुत सारे मोबाइल फोन यूजर के साथ सेम यही कॉमन इशू आ रहा है। जैसे वो अपने मोबाइल फोन की यूट्यूब वीडियोस को प्ले करने जा रहे तो उनको साउंड बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, टोटली म्यूट बता रहा है। वहां पर आवाज फुल करने पर भी जरा बराबर की आवाज नहीं आ रही है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूंगा, चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का कोई सा एक मॉडल का फोन करो, तो ऐसे में अगर आपके मोबाइल फोन पर भी यूट्यूब चलाते हैं, अगर किसी भी वीडियोस में आवाज नहीं आ रही है, तो आज की इस वीडियो में आपको टोटल 3 ऐसी सेटिंग्स बताने वाला हूं, जिन 3 सेटिंग्स को एनेबल करने पर मैं गारंटी के साथ लाइव प्रूफ के साथ आपकी आंखों के सामने अपनी इसी मोबाइल फोन में उन तीनों सेटिंग्स को एनेबल करके यूट्यूब वीडियोस में साउंड की प्रॉब्लम को फिक्स करके बताने वाला हूं। चाहे आपके पास किसी भी कंपनी का कोई सा एक मॉडल का फोन करो, सेटिंग यहाँ पर बिल्कुल कॉमन, बिल्कुल सेम रहने वाली। कौन सी वो 3 सेटिंग है, तो आइए फिर इस वीडियो में जानते हैं। आ गया मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर। मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद यूट्यूब वीडियोस में साउंड की प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए उन तीनों टेक्निक्स में से सबसे पहली सेटिंग करनी होगी। आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद आपको अपने फोन में यहाँ पर गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर देना है। तो ध्यान रहे, यहाँ पर आपको किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने की कोई भी जरूरत नहीं, बस आपको गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको टॉप करने पर सर्च बार में डायरेक्ट सर्च करना होगा। आपको करना होगा सर्च YOUTUB, आपको यूट्यूब लिख के सर्च करना है। तो जैसे ही आप यूट्यूब लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर यूट्यूब ऐप ओपन कर जाएगा। तो सबसे पहले आपको चेक करना है कहीं आपका यूट्यूब एप्लीकेशन आपको अपडेट तो नहीं मांग रहा है। तो फ्रेंड्स जैसा कह रहे हैं, मुझे अपडेट मांग रहा था तो मैंने अपडेट कर दिया। तो उसके बाद मैंने उन 2 सेटिंग्स को एनेबल किया। अब मेरे यहाँ पर यूट्यूब में साउंड की प्रॉब्लम फिक्स होगी। सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या करना है, ओपन की जगह अपडेट लिखा होगा, तो सबसे पहले सेटिंग करनी है आपको अपने YouTube एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना। इसी बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद आपको अपने मोबाइल फोन में अब यहाँ पर YouTube एप्लीकेशन दिख रहा होगा, तो आपको YouTube ऐप पर लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा टॉप कॉर्नर पर आई बटन सर्कल में, तो आपको आई बटन पर क्लिक करना है। तो YouTube का कुछ ऐसा डैशबोर्ड निकल के आ जाएगा। तो आपको स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे यहाँ पर आपको 2 ऑप्शन होंगे, डेटा यूजेज की जगह स्टोरेज यूजेज, तो आपको स्टोरेज यूजेज पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने 2 ऑप्शन आ जाएंगे, क्लियर डेटा का, क्लियर की जगह। तो आपको हरगिज यहाँ पर क्लियर डेटा नहीं करना है, आपको पहले क्लियर के चेक करना है। जैसे क्लियर के चेक कर लेंगे फिर आपको क्लियर डेटा पर क्लिक करने को नीचे डिलीट के आइकन पर क्लिक करना है, एक स्टेप बैक करना है। टॉप करने पर आपको 4 स्टॉप के आइकन पर क्लिक करने के बाद बॉटम में 4 स्टॉप करना है। तो अब बैक फोन की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। ये आ गई सेटिंग नंबर फर्स्ट। अब यहाँ पर आपको दूसरी इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है, ध्यान से देखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे सेटिंग्स को ओपन करेंगे, सेटिंग का इंटरफेस है। यहाँ पर आपको सेटिंग के टॉप करने पर सर्च बार में डायरेक्ट सर्च करना होगा, RESET, आपको रिसेट लिखकर सर्च करना है। ध्यान रहे आपको अपने मोबाइल फोन को रिसेट, रिस्टार्ट या रिबोट नहीं करना है। जैसे ही आप रिसेट लिखकर सर्च करेंगे डिफरेंट ऑप्शन आएंगे, तो आपको बैकअप एंड रिसेट भी नहीं, रिसेट फोन भी नहीं, रिसेट ऑल सेटिंग या रिसेट सेटिंग का ऑप्शन, एक ही चीज है, कंफ्यूज नहीं है। आपको रिसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। अगेन आपको रिसेट सेटिंग पर क्लिक करना है। जो भी पैटर्न लॉक सिक्योरिटी रखेगी उसको लगा देना है। तो जैसे ही आप उसको लगा देंगे तो ऐसा इंटरफेस आएगा। नीचे आपको बॉटम में रेड कलर में रिसेट ऑल सेटिंग पर क्लिक करके अगेन क्लिक करना है। ये आपके फोन की सेटिंग रिसेट हो रही है। बाकी आपके फोन में कोई भी डेटा डिलीट होगा, लाइव प्रूफ से कर दे रहा हूं आपको बता रहा है सिस्टम सेटिंग है भी रिसेट। जैसे ही आपके फोन की सिस्टम सेटिंग रिसेट हो जाएगी, अब यहाँ पर आपको लास्ट एंड फाइनल सेटिंग, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग करनी है। आपको मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने पर जो भी सेटिंग ऐप है उसको लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद ऐसा इंटरफेस आएगा। आपको सर्च के साथ पर आई बटन पर क्लिक करना है। सेटिंग का ऐसा डैशबोर्ड आएगा, स्क्रॉल करना है, डेटा यूजेज के नीचे स्टोरेज यूजेज पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको नीचे रेड कलर में क्लियर के करना है, एक स्टेप बैक करना है। टॉप करने पर 4 स्टॉप पर क्लिक करने के बाद बॉटम में 4 स्टॉप करना है। तो आप बैक फोन की होम स्क्रीन पर आ जाएंगे। तो जैसे ही आप ये 3 सेटिंग करेंगे, इन 3 सेटिंग्स करने के बाद जब भी आप अपने मोबाइल फोन में यूट्यूब को ओपन करने जाएंगे, जैसे आप यूट्यूब को ओपन करेंगे परमिशन मांगेगा, परमिशन को अलो कर देना है। तो जैसे ही अलो करेंगे उसके बाद जब भी आप किसी भी वीडियोस को प्ले करने जाएंगे 100% आपकी वीडियो चलेगी। जैसे कि यहाँ पर मैं इस वीडियोस को प्ले करने जाऊंगा, जैसे मैं इस वीडियोस को प्ले करने जाऊंगा, देखिए एकदम बढ़िया तरीके से आवाज आ रही है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप जो अपने मोबाइल फोन में इन 3 सेटिंग की मदद से आप जो अपने मोबाइल फोन में यूट्यूब साउंड की प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं लाइफ टाइम के लिए। ये थी छोटी सी इन्फॉर्मेशन। वीडियो अच्छी लगी, चैनल को सब्सक्राइब कराना भूलिए। थैंक यू।